हेलो फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में बच्चों का वूफिंग, कफिंग और कंजेशन का हमेशा प्रॉब्लम रहता है। तो इसके लिए हम लोग हमेशा दवाई पे निर्भर रहते हैं। पर हमेशा क्या हमारे बच्चों का इम्यून सिस्टम का क्या है? फिर इम्यून सिस्टम तो बिल्कुल डाउन हो जाता है। तो इसीलिए हम लोग कुछ घरेलू उपाय करेंगे, इससे जल्दी रिलीफ भी मिल जाएगा और अच्छा महसूस भी करेंगे। तो उसके लिए हमें चाहिए 200 ml पानी, बेसिल लीव्स मीन्स तुलसी का पत्ता 1 मुट्ठा होना चाहिए, और अजवाइन बिल्कुल इतना सा मीन्स 1 टेबलस्पून, और डेट पाम कैंडी 3 ले सकते हो, या इतने साइज़ का छोटा छोटा इतना। इसको एक जगह हम रखते हैं। अब हम गैस ऑन करते हैं। जब पानी बॉयल हो जाए तो हमें बेसिल लीव्स, अजवाइन और डेट पाम कैंडी को डालना है। ये बहुत ही अचूक उपाय है जो बच्चों को बहुत जल्दी रिलीफ भी करेगा, इम्यून सिस्टम भी डेवलप करेगा और बच्चे बहुत अच्छा महसूस भी करेंगे। आप चाहें तो ठंडे में हमेशा बेसिल लीव्स को दे सकते हैं। आप 1 दिन के लिए इसको दीजिएगा। अगर रनिंग नोज़ ये सब कंट्रोल नहीं होता तो आप इसको 3 डेज़ तक कैरी ऑन कर सकते हैं। हमें ये 200 ml पानी को 100 ml तक लाना है जलाकर। देखिए फ्रेंड्स, अब पानी बॉयल होने लगा है तो इस बेसिल लीव्स को हम डाल देंगे, लेकिन इसको पहले धो देंगे बेसिल लीव्स को अच्छी तरह से, जो मैंने धो लिया है। अब इसमें डेट पाम कैंडी डालेंगे हम, उसके बाद अजवाइन। अब इसे अच्छी तरह से बॉईल होने देंगे। 200 ml वाटर को हमें 100 ml तक लाना है बॉईल करके। इसे अच्छे से इसे बॉईल करते हुए चलाना है। फ्रेंड्स देखिए, अब ये अच्छी तरह से कलर में आ गया है और इसका क्वांटिटी भी कम हो गया है। तो इसे हम अब गैस ऑफ करके इसे अब हम छान लेंगे एक ग्लास में। इसे फ्रेंड्स थोड़ा सा ठंडा होने पर, गुनगुना होने पर आप इसे 100 ml सुबह और 100 ml शाम में दे सकते हैं। जब शाम में ठंडा हो जाए तो इसे थोड़ा गुनगुना कर लीजिएगा, जितना बच्चा पीने में एडजस्ट कर जाए उतना गर्म करके पिला दीजिए। अगर पहले दिन में रनिंग नोज चला जाता है या और कफिंग वगैरह तो आप इसको कंटिन्यू नहीं कीजिएगा, वरना 3 डेज़ तक आप इसको कंटिन्यू कीजिएगा। वैसे बेसिल लीव्स तो आप सर्दियों के दिन में हमेशा दे सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपका मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक बटन को दबाएं और बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।